आज ये छोटू छत से नीचे देख रहा था तो उसे एक खाली प्लॉट दिखा जिस पर वो घर बनाने की जिद करने लगा। अब मैं तो ठेकेदार हूँ नहीं कि उसकी मदद कर पाऊँ, तो मैं गया अमेज़न पर और उसके लिए ले आया 4 शानदार कंस्ट्रक्शन ट्रक। लेकिन इससे पहले कि छोटू अपना घर बनाए, अगर आप भी चाहते हैं कि आपका घर बने तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में #घर जरूर लिखिएगा। और ये क्या, ये ट्रक तो दिखने में बहुत ज्यादा क्यूट है। छोटू इससे अपना घर बनाने लग गया। छोटू का सपना भी पूरा हो गया और आप लोग इस वीडियो को लाइक भी करके जाइएगा।